अस्सलाम वालेकुम। ये आज हमारे पास वीवो का Y17S है और इसका मसला ये है कि ये साउंड के मसले में हमारे पास आया है। एक हमारे स्टूडेंट ही उनका मोबाइल है ये, तो इसमें मैं चेक करवाता हूँ साउंड का मसला क्या आ रहा है। साउंड आ रहा है लेकिन मसला आ रहा है उसमें, मैं दिखाता हूँ। यानी कि साउंड जो है ना थोड़ा सा फटा टाइप, जैसे कि जिसमें नॉइज़ थोड़ी सी खराश आ रही है इसमें, तो ये साउंड है। तो इसकी जो आईसी है वो ऑलरेडी चेंज हो चुकी है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये चेंज हो चुकी है। मैं पहले भी जो वीडियो बनाता हूँ उसमें ये भी कह रहा हूँ कि मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा खींचता नहीं, इसको भी मैं आसानी से आपको समझा दूँगा। तो अगर आप ऊपर स्क्रीन की तरफ देखें तो यहाँ पे ये हमारी साउंड आईसी लगी हुई है, तो ये देखें ये पहले चेंज हो चुकी है। ठीक है, जो मसला है फॉल्ट है वो मैं आपको आसानी में बहुत जल्दी में मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ पे आता है। अगर कोई मसला आपके यहाँ ऐसा आ जाता है साउंड आईसी में, तो आपने इसको कहाँ से रिपेयर करना है और कैसे रिपेयर करना है, तो मैं आपको ऊपर स्क्रीन की तरफ ले चलता हूँ। तो यहाँ पे देखें आपके दो टेस्टर लगे हुए हैं जो कि यहाँ पे नॉइज़ फिल्टरिंग का काम करते हैं, जो कि ये लगे हुए हैं। ठीक है, एक और दो, ये हमारी साउंड आईसी है। अच्छा, कुछ क्या करते हैं कि इस ये जो फ्रेट बीट लगे हुए हैं इनको चेंज कर देते हैं। चेंज क्या करते हैं कि यहाँ से यहाँ जंपर कर देते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि ये भी नॉइज़ कंट्रोल के लिए होते हैं ये वाले। ठीक है, इनको चेंज नहीं करना चाहिए। दूसरे नंबर, यहाँ पे जो ये जो लाइनें हैं ये पावर आईसी से आ रही होती हैं, और यहाँ पे ये जो कैपेसिटर लगे होते हैं ये नैनो फ्रेट के लगे होते हैं, और यहाँ पे इनका काम है कि नॉइज़ को कंट्रोल करना, और इसमें ये जो क्रैश वगैरह या थोड़ी सी आवाज़ फटी आना, तो ये सारा क्या करते हैं, इसको कंट्रोल करते हैं। तो अक्सर इनकी वजह से जो है ना ये मसला आता है, इन दोनों की वजह से ये वाला मसला आता है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि हमने अब किसको ठीक करना है? तो देखें, हमारे पास मल्टीमीटर कुछ इस तरह का होना चाहिए कि अगर आप देखें कि इसके ऊपर ना कैपेसिटेंस यानी कि कैपेसिटर की वैल्यू मालूम करने का, आम तो हम इन मल्टीमीटरों के ऊपर डायोड के साथ कैपेसिटर की लाइन रीडिंग ले लेते हैं, लेकिन कैपेसिटर की जो वैल्यू होती है वो नहीं हम चेक कर सकते। तो वैल्यू चेक करने के लिए इसको कैपेसिटेंस मोड पे ले जाना है आपने। ये अभी ओहम मोड पे है, फिर आपने डायोड मोड आ गया, अभी रजिस्टर मोड आ गया, सॉरी बीप मोड आ गया, और हमारा ये आ गया कैपेसिटेंस यानी कि कैपेसिटर मोड। तो इसमें ये दोनों जो हमारे कैपेसिटर हैं ये चेक करेंगे कि इसमें मसला किस कैपेसिटर में है। तो अक्सर क्या करते हैं कि करते ये हैं कि दोनों जो है ना कैपेसिटर को चेंज कर देते हैं, हालांकि ये नहीं पता होता कि एक्यूरेट चेंज करना किससे है हमने। तो ये देखें, अगर ये मल्टीमीटर पे देखें, इस वाले की वैल्यू जो आ रही है वो 118 पॉइंट यानी कि 119 के करीब नैनो फ्रेड, NF लिखा है, N नैनो फ्रेड है। ठीक है, अब इसको चेक करते हैं तो इसकी भी तकरीबन 115-16 के करीब है। लेकिन इसको चेक करने से पहले एक दफ़ा आप क्या करें कि कैपेसिटर का काम है फिल्टरिंग करना, तो इसके अंदर कैसे करता है, अपने अंदर करंट स्टोर करता है। तो ट्वीज़र लेके एक दफ़ा इसे जो इसकी जो करंट है इसके अंदर स्टोर, उसको रिलीज़ कर लें। ऐसे शॉर्ट करने से रिलीज़ हो जाती है। अब इसकी जो वैल्यू लेंगे वो एक्यूरेट वैल्यू होगी इंशाल्लाह। वन 121। और ये हमारा थोड़ा सा कम आ रहा है, पहले भी कम था जब मैंने वीडियो बनाने से पहले चेक किया था, तो ये पहले भी कम था।
तो इस वाले की जो वैल्यू है ये हमें चेंज करनी पड़ेगी, यानी कि ये जो कैपेसिटेंस है हमें ये चेंज करना पड़ेगा, यानी कि उससे काफ़ी कम आ रहा है। तो इसका मतलब ये प्योर फिल्टरिंग नहीं कर रहा, जिसकी वजह से वॉइस में नॉइस आ रही है। तो मैं आपको अभी चेंज करके इसको चेक करवाता हूँ। ये देखें इसको कैसे चेंज करना है आपने। आ रहा है। होता क्या है कि हम जो टेक्नीशियन हजरात होते हैं, जब मोबाइल कंपनी कोई बोर्ड बनाती है तो उसमें जो नेटवर्क वाला बंदा है वो लहदा रहता है, जो जिसने इसका नेटवर्क सिर्फ डिज़ाइन करना है, जिसने साउंड डिज़ाइन करना है वो लहदा रहता है। और एक टेक्नीशियन को इन सब चीज़ों का इल्म होना लाजमी है, इन सब चीज़ों का इल्म होना लाजमी है, क्योंकि हमें सब चीज़ें फेस करनी पड़ती है। लाइट सेक्शन, चार्जिंग सेक्शन, हर चीज़ को फेस करना पड़ता है हमें। इसमें हमें साउंड देखना पड़ता है, एक टेक्नीशियन को इतने मामला देखने पड़ते हैं। और अगर आप बात करें कि इसकी जब बोर्ड बनता है तो उसमें ये सारे सेक्शन अलग-अलग होते हैं, इसलिए आपको जो जितने भी सेक्शन है, इसके नेटवर्क का सेक्शन है तो उसका डीप नॉलेज होना चाहिए, साउंड का है तो उसका डीप नॉलेज होना चाहिए, डेड है तो उसका डीप नॉलेज होना चाहिए, तो फिर ही आप रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो ये मैंने इसके ना चेंज कर लिए हुए हैं दोनों, एक पहले मैंने चेंज किया फिर दोनों बाद में चेंज कर दिए मैंने। तो अगर मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊं जूम करके, तो जो इसके चेंज किए हुए हैं वो मैंने साथ ही रखे हैं, ताकि क्योंकि मुझे सेम वैल्यू के नहीं था मिल रहे, तो मैंने फिर क्या किया कि दोनों ही चेंज कर दिए। अब इसको चेक करते हैं कि क्या सीन है इसका। इस वीडियो में अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आई हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में सवाल कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टॉपिक आपके उसी के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। क्योंकि जितने ज़्यादा मुझे कॉमन मैसेज मिलेंगे, कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर 10 मैसेज हैं और 6 मैसेज एक ही टॉपिक के हैं, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर होगी। तो ये ऑन हो चुका है मोबाइल। मोबाइल भी काफ़ी लैग कर रहा है। देखने में तो ठीक लग रहा था। बिल्कुल जो पहले था साउंड इसका वो अब नहीं, ये बिल्कुल ओके हो चुका है हमारा। तो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो होगी, आप कोई भी आपका टॉपिक हो इंशाल्लाह उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा। कोई सवाल हो इस वीडियो में तो आप पूछ सकते हैं बिल्कुल। उनकी